अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज थोड़े वास्ते जनाब बड़े ही कमाल दे प्योर चिट्टे ताल दे माशाल्लाह प्योर अच्छी ब्लड लाइन दे बच्चे जनाब लैके आया। 7-7 महीने दे जनाब एक बकरा और एक माशाल्लाह पट बड़े जानवर कमाल दे ते शौक वाली चीज़ें बिल्कुल मुनासिब रेट ए पहला नंबर जनाब बकरा चेक करो माशाल्लाह माशाल्लाह बड़ा ही कमाल दा जनाब। हुसन होंदा जेड़ा जनाब वेखो ही नजर आवे माशाल्लाह सफेद चिट्टे ताल दा जनाब तोते नक। अगर कलर की गल की जाए तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारा कलर है, सफेद बिल्कुल बरीक चिड़ांगे च और बाद मथे च माशाल्लाह चिट्टी आँख च जालर नगौड़ा बड़ा ही कमाल दा। 7 महीने की उम्र है, ब्रीडिंग से माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बेस्ट चीज़ हो सी जनाब। जनाब हर पॉइंट है बच्चा पूरा माशाल्लाह शौक वाली चीज़ जनाब फार्म तो लैके आया है और भाइयों वास्ते बिल्कुल जायज़ और मुनासिब कीमत है जनाब तुम्हें मिलनी है। पहला नंबर जनाब बच्चा चेक करो माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ है जनाब, आउट क्लास लंबाई कलर क्वालिटी बहुत कमाल दी। बाकी तुम पाठ चेक करा के जनाब इसका रेट दस दें। बाकी जनाब जी पाठ लैके आए पाठ ही बड़ी कमाल दी माशाल्लाह सफेद ताल दी जनाब आउट क्लास। ये भी तकरीबन 7 तो 8 महीने की माशाल्लाह पाठ है, बहुत ही कमाल दी। इंशाल्लाह जनाब मौसम बदलते पैर ये आन करीब क्रॉस भी हो जाती, बहुत ही शौक वाली चीज़ है। बरीकियाँ जनाब पाठ दियाँ बड़ियां, पुछल बड़ा कमाल दा, नक नकौड़ा कन्ना दे लापर हर चीज़ है माशाल्लाह बड़ी कमाल दी है। ये तकरीबन ये भी 8 महीना की माशाल्लाह पट है। बाकी माशाल्लाह हुसन होंदा जना जनाब वेखा ही पता चले यार वाकई कोई चीज़ नज़र आ रही है माशाल्लाह। नक नकौड़ा चेक करो जनाब पट दियाँ बरीकियाँ बड़ियां माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है जी शौक वाली। जेड़ा बिरा खरीदना चाहता बिल्कुल जायज़ और मुनासिब कीमत है जनाब तुम मिल जाए। नंबर जेड़ा तुम स्क्रीन पर नज़र आ रही है इससे रब्ता करके खरीद सकते हैं। अजमल गोट फार्म हासिलपुर से जनाब मौजूद है, आके भी चीज़ा लै सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।